بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات الدماء سورة فاتحہ کی تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم تمام شہداء ملت کے لیے ہم سب کے آبا و اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لیے اور جیسا کہ ابھی اناؤنس ہوا شہباز صاحب کے والد کے درجات کی بلندی کے لیے جن کا آج انتقال ہوا رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اور گزارش ہے صلوات کی اس نیت سے کہ خداوند تبارک و تعالی اس کے صدقے میں تمام مومنین کی مشکلات کو حل فرمائے ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے جو بیمار ہیں ان سب کو شفا عاجل و کامل عطا فرمائے اور جہاں جہاں مومنین خطرے میں ہیں ان کو محفوظ رکھے خصوصاً افغانستان کے مومنین کی سلامتی کے لیے برمحمد و آل محمد صلوات امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے محبت کرنے والوں کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے دوسرے امام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تیسرے خلیفہ اور تیسرے امام یعنی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور فرزند صدیق اکبر فاروق هذا الامه یاسوب الدین امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب یعنی حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چوتھے خلیفہ اور امت مسلمہ کے چوتھے امام سید الساجدین زین العابدین علی ابن الحسین علیہم الصلاۃ والسلام کی ولادت پر مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ساتھ ہی ماہ رجب میں جو مناسبتیں تھیں ان کی مناسبت سے اور آنے والے جتنے بھی خوشی کے ایام ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے سب کی مبارکباد پیش کرتے ہیں صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد وقت کافی گزر چکا ہے اور جو مجھے ذرا کچھ ہنسی آ رہی تھی وہ یہ سوچ کے آ رہی تھی کہ اگر یہ خبر دی جائے کہ جو پاکستان میں بعض دفعہ ہمارے ساتھ یہ ہوتا تھا کہ مولانا ذرا مجلس کو لمبا کر دیں ابھی کھانا تیار نہیں ہے تو میں ان سے یہی پوچھ رہا تھا میں نے کہا یہاں بھی کوئی ایسی خبر ہے کہ مجلس کو یعنی گفتگو کو لمبا کر دیں تو خیر خوشی کی خبر یہ ہے کہ وہ پہلے ہی آ چکا ہے اور کیونکہ خوشی ہے تو اس میں آپ کو مزید خوش یہ کیا جائے گا گفتگو مختصر ہوگی صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد اور اگر اس پہ آپ خوش نہیں ہیں تو طویل بھی ہو سکتی ہے تو جو آپ لوگوں کی خواہش ہو کس پہ زیادہ خوش ہیں ماہ رجب اور شعبان اور رمضان یہ تین وہ مہینے ہیں کہ جو دینی مناسبتوں سے بھرپور ہیں
और खुसूसन अगर शाबान की ये तीन तारीखें देखी जाएं, तो जब इन तीन हस्तियों का जिक्र होता है, गो के वो उनकी विलादत से मंसूब हैं, लेकिन खुद ब खुद आशूर जहन में आ जाता है। यानी कहीं भी आप लिखा हुआ देखें, पढ़ें, या कोई आपको बताए, तो खुद ब खुद शहादत इमाम हुसैन, मज़लूमियत इमाम हुसैन, फिदाकारी हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम और असीरी सैयद साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन, खुद ब खुद उसका तसव्वुर ज़हन में आ जाता है। अगर ज़िंदगी रही तो कल इंशाअल्लाह हज़रत अब्बास के बारे में गुफ्तगू करेंगे। अब एक मौजू के जो दीनी अदबार से हम पर भी लाजम है, आप पर भी लाजम है, सिर्फ उसको एक हल्का सा जिक्र करना है कि जिसका आप लोगों को खुद एहसास होगा कि वाकन ये एक जरूरी चीज है। जब हमने जिक्र किया किसका, रमजान का, माह रमजान का, तो कितने दिन रह गए माह रमजान में? तकरीबन 26-27 दिन। हमारे तकरीबन तमाम दुनियाए तशय्यों में माह रमजान में जो लेक्चर्स मुनाकिद होते हैं, या तो उनमें रोजों का जिक्र ही नहीं होता, इस सूरे की तफसीर, उस सूरे की तफसीर, और अगर रोजों के अहकाम बयान होते हैं तो बाज मोमिनीन को 15वें और 16वें रोजे में पता चलता है कि मेरे सारे रोजे बातिल थे। तो यह चीज जहन में रखें कि दीनी मुबल्लिगीन पे लाजम है कि वो माह रमजान में कोई भी टॉपिक कितना अहम हो, लेकिन सबसे अहम टॉपिक है कि मोमिनीन के रोजे सही हों। ना ये कि किसी एक सूरे की तफसीर हो गई और सुनने वालों का गुस्ल भी सही नहीं है, वजू भी सही नहीं है। बस ये लाजम है, ये वाजिब है कि पहले रमजान से पहले जो जो मौजूआत एक एक आदमी से रिलेटेड हैं, मिसाल के तौर पर ख़वातीन के मौजूआत मर्दों पर वाजिब नहीं है सीखना। किसी को अगर सफ़र करना है तो वो सीखे सफ़र के मसाइल, किसी को नहीं करना तो उस पर फौरी वाजिब नहीं है, जब होंगे तो वाजिब होंगे। कोई बीमार है तो जैसी बीमारी है उससे रिलेटेड जो मौजूआत हैं वो उस पर वाजिब होंगे। बस इस चीज़ को जहन में रखें कि माह रमज़ान से पहले ही ये चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए। और अगर कोई देखना चाहे तो इस मौजू में हमारी वेबसाइट है shiaviews.com, जिसमें पूरी फ़िक़्ह शिया अव्वल से आखिर तक और रोज़ों के मसाइल भी मिलेंगे। और सिर्फ इस वजह से बयान कर रहे हैं कि हम पर भी लाजिम है कि इस जानिब तवज्जो दिलाएं कि माह रमज़ान में अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जो चीज़ हमसे मांगी है वो सिर्फ रोज़ा है। दुआएं, ज़ियारतें, बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो सेकेंडरी हैं। तिलावत कुरान भी सेकेंडरी है। सलावत पढ़ें बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात की चंद खसूसियात हैं, सिर्फ आज उन्हीं को हम बयान करेंगे मुख्तसर से वक्त में और तेज़ी के साथ। अब ये जहन में रखें कि जब कहा जाता है खसूसियात तो उससे कतन मुराद नहीं होती कि वो अफजल हैं, मिसाल के तौर पर अशरफुल अंबिया से, मौला अमीरुल मोमिनीन से। अब जब ये कहा जाता है अव्वलुना मोहम्मद व आखिरुना मोहम्मद व औसतुना मोहम्मद व कुल्लुना मोहम्मद, तो यहां पर मुराद है उनके हुक्म के एतबार से, इमामत के एतबार से या इस्मत के एतबार से। जबकि वाज़े हुक्म क्या है? अल हसन व अल हुसैन, जो अशरफुल अंबिया ने फरमाया, सैयद शबाब अहल जन्ना। उसके बाद क्या है? व अबू हुमा खैरुन मिनहुमा। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, नहनु हुज्जतुल्लाह अलल इबाद व जद्दतुना फातिमतुज़ज़हरा हुज्जतुल्लाह अलैना,
हम अल्लाह की हुज्जत हैं बंदों पर, और हमारी जद्दा हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा हुज्जत हैं हम पर। तो बास चीज़ों में तो मासूमीन मुश्तरक हैं, वो किस एतबार से कि इनका कौल अल्लाह सुबहानहु व ताला का कौल है, इनकी मुखालफत अल्लाह सुबहानहु व ताला की मुखालफत है, इनकी इताअत अल्लाह सुबहानहु व ताला की इताअत है। लेकिन जाहिर है कि अशरफुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बुलंद हैं। मौला अमीरुल मोमिनीन के बारे में वाज़े वाज़े है कि इमाम हुसैन से ख़तन अफजल हैं, जनाब सैयदा का मकाम ख़तन अफजल है। ये एक अलग मौजू हो गया। हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो क्या है, खसाइस। खसाइस यानी बाज़ खसूसियात। अब मिसाल के तौर पर जब ज़हूर होगा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का, तो असल उम्र तो उस वक्त पता चलेगी जिस वक्त ज़हूर है कि इस वक्त आप कितने साल के हैं। लेकिन क्या वो उम्र किसी भी नबी और इमाम को मिली है? क्या इस उम्र को अफजलियत कहा जाएगा कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और मौला अमीरुल मोमिनीन से अफजल हैं, या खसूसियत कहा जाएगा? कहा जाएगा ये खास क्वालिटी है, खसूसियत है, ये खास इम्तियाज है। बस ये ज़्यादा वाज़े फ़र्क जहन में रहे, कहीं ये ना आए कि इन चीज़ों को बयान करने का हदफ यह है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहीं अफजल हैं मौला अमीरुल मोमिनीन से या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जो उमूमन दुश्मनान अहले बैत ये प्रोपेगंडा करते हैं। सलवात पढ़े बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब मिसाल के तौर पर वो प्रोपेगंडा करते हैं शिया सबसे ज़्यादा मौला अली के फ़ज़ाइल के कायल हैं। ना, ऐसा नहीं, हम सबसे ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल के कायल हैं। नहीं, ये फ़ज़ाइल मौला अली बयान करते हैं, ये सबसे ज़्यादा इमाम हुसैन को मानते हैं। ना, ऐसा नहीं है, ये सबसे ज़्यादा इमाम हुसैन की इज़्ज़तदारी करते हैं। हाँ, ऐसा है ज़रूर। वजह क्या है? वजह यह है कि सबसे ज़्यादा फ़ज़ाइल आइम्मा में मौला अमीरुल मोमिनीन के हैं। सही, अगर वो छुप गए तो फिर सब छुप जाएगा, और तमाम बाकी आइम्मा के फजाइल और इमामत का दारो मदार है मौला अमीरुल मोमिनीन के फजाइल पे। वो गए, वो छुप गए, वो ओझल हो गए, तो सबके फजाइल छुप जाएंगे। और बाद अशरफुल अंबिया अहले बैत पर और अहले बैत के चाहने वालों पर हत्ता असहाब पर जुल्म हुआ, लेकिन जो सबसे बड़ा जुल्म का जलवा नजर आता है वो कहां नजर आया? करबला में नजर आया। अगर वो सबसे बड़ा जुल्म का जलवा छुप गया तो फिर सब छुप जाएगा, ये असल लॉजिक है। बस फजाइल सबसे ज्यादा बयान होते हैं आइम्मा में किसके? मौला अमीरुल मोमिनीन के। और मसाइब सबसे ज्यादा किसके बयान होते हैं? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। अब ये जो जश्न मुनाकिद हुआ यही खुद एक इबादत है। قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى। मोहब्बत जो है वो छुपी हुई भी हो सकती है, तकाजा किया गया है मवद्दत का कि जो उजागर हो। अब इस मोहब्बत का फायदा क्या है? वेलफेयर के नाम पर यह फितना किया जाता है। वेलफेयर बहुत अच्छी चीज है, लेकिन जब भी आप ये आवाज सुने कि ये पैसों में इतना मजलिसों में इतना पैसा लग रहा है, इसके बजाय कोई कॉलेज हो यूनिवर्सिटी हो, समझ लें ये शैतान की निदा है। वेलफेयर हो, आप कमाएं मिलियंस ऑफ डॉलर लगाएं, लेकिन कहीं से ये निदा आए कि मजालिस बहुत हो गई या मजालिस के बदले ये काम हो, समझ लें ये शैतान की निदा है। कभी भी ये निदा नहीं आती कि ईद कुर्बा कि कुर्बानी को छोड़ दिया जाए, गरीबों को दे दिया जाए, कभी भी नहीं आती। हत्ता वहां जाके कुर्बान किया जाता है, फिर वहां से वो मुख्तलिफ ममालिक में डिलीवर होता है, जो ज्यादा महंगा पड़ता है। तो इस जिक्र का फायदा क्या है, इस मवद्दत का फायदा क्या है? ताकि कसरत से उनका जिक्र हो। जब कसरत से उनका जिक्र होगा तो खुद ब खुद सही दीन मिलेगा और सही दीन प्रिजर्व रहेगा, ये याद रखें। लिहाजा अपने बच्चों का नाम रखना हो या आइम्मा अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से नजर हो या न्याज हो या मजलिस हो या मातम हो,
سوز ہو سلام ہو نوحہ ہو مرثیہ ہو جشن ہو سیاہ لباس ہو چراغاں ہو یہ جو بھی چیز ہے اس کا اصل بینیفٹ یہ ہے کہ دین خداوند تبارک و تعالی ہمیں صحیح سورس سے ملتا ہے اور ہم دنیا کو بتاتے ہیں کہ دین اگر لینا ہے تو وہ اس سورس سے لینا ہے اور یہ اس کا بینیفٹ ہے یہ عام طور پہ بات کی جاتی ہے ایسی مجلس کا کیا فائدہ اسی مجلس کا یہی فائدہ ہے کہ انڈیا کی ہم بعض دفعہ مثال دیتے ہیں کہ وہاں پر آیا ہندو یہ جانتے ہیں عام ہندو بہت لٹریری قسم کا نہیں عام ہندو کہ امام حسین مظلوم تھے یعنی کیا کوئی ہندو یہ سمجھتا ہے کہ ماذا اللہ امام حسین ظالم تھے یا مظلوم امام حسین حق تھے ہر ہندو یہ جانتا ہے اس کی وجہ سے اسی مجلس کی وجہ سے اسی جلوس کی وجہ سے یہی اس کا بینیفٹ ہے بینیفٹ کی پہلے ڈیفینیشن بیان کرنی ہوگی لہذا جو آپ سے کہے کہ اس کا بینیفٹ کیا ہے کیا اس کا فائدہ ہے تو فوراً کہیں کہ تمہاری نگاہ میں کون سا فائدہ تھا کوئی گاڑی بڑی نکلے امام بارگاہ کی مجلس کے بعد تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر در حقیقت اسلام کو بچانے کی تحریک ہے چاہے وہ ولادت کی صورت میں ہو چاہے وہ شہادت کی صورت میں ہو اور نہ فقط امام حسین تمام معصومین کا ذکر لیکن امام حسین کی مظلومیت اتنی شدید ہے کہ جیسے کہ ہم نے پہلے عرض کیا اگر یہ چھپ گئی سب چھپ گئی اور آپ یہ محسوس کریں کہ اسی کو چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ سوال کیا جاتا ہے کہ آپ عزاداری کیوں کر رہے ہیں ہمیں سوال کرنا چاہیے اگر تم مسلمان ہو تو عزاداری کیوں نہیں کر رہے ہو اپنے نبی کے خاندان کے قتل پر اپنے نبی کے خاندان کے قتل پہ بالآخر مسلمان ہو کہ نہیں ہو تو امام حسین علیہ السلام کی خصوصیت کا کیونکہ جو بعض چیزیں بیان ہوں گی وہ اس سے ایک ریلیشن ہے تو سب سے پہلی خصوصیت کہ جو عموماً ہمارے یہاں زیادہ ڈسکس نہیں ہوتی کہ دو ہستیاں ایسی ہیں کہ جن کی ولادت کا جو سلسلہ تھا وہ 6 مہینے کا تھا ایک حضرت امام حسین علیہ السلام اور ایک حضرت یحییٰ علیہ السلام اور دونوں میں مماثلتیں ہیں دونوں کے سر کو کاٹا گیا اور دونوں کے سر کو تحفے کے طور پہ بھیجا گیا اور ایک بڑی عجیب چیز یہ ہے کہ جو انشاءاللہ جب بھی آپ شام جائیں تو آپ کو انشاءاللہ یہ بہت ہی ایک لطیف سی بات لگے گی اور جب جائیں اور جب یہ انشاءاللہ ذہن میں آئے تو دوسروں کو بھی بتائیں اور اگر ہم زندہ ہوں تو ہمارے لیے دعا کیجئے گا کہ جو سلسلہ ہم کر رہے ہیں اہل بیت کے دفاع کا وہ اور زیادہ اچھا ہو اور مر چکے ہوں تو مغفرت کے لیے دعا کیجئے گا اور وہ لطیف موضوع یہ ہے کہ ان دونوں کی یہ مماثلت اور سر امام حسین جس جامع دمشق میں پہنچا ہے وہیں پر پہلے سے دفن ہے سر حضرت یحییٰ اگر آپ نے دیکھا ہو کہ وہاں پر ایک کنواں سا بھی بنا ہے ایک زری سی بھی ہے وہ سر ہے وہاں پر حضرت یحییٰ کا وہ جگہ اتفاق سے کرسچنز کے لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے اور وہاں پر وہ آتے ہیں جان دا بیپٹس کی زیارت کرنے کے لیے کیونکہ وہ تعمید دیتے تھے غسل دیتے تھے دونوں کے قاتلین ولد الزنا اور دونوں کے سر ولد الزناؤں کے پاس گئے یہ ایک مماثلت ہے پس سب سے پہلی جو خصوصیت امام حسین علیہ السلام کی یعنی باقی تمام معصومین کے درمیان اور حتی انبیاء میں یہ دو منفرد ہیں معصومین پورے ائمہ اور معصومین میں انبیاء میں کہ ان دونوں کا جو حمل تھا وہ مدت حمل 6 مہینے تھا اور ایک خصوصیت یہ ہے کہ جو گریہ امام حسین کی ولادت کے دن ہوا وہ کسی بھی معصوم کی ولادت کے دن نہیں ہوا گو کہ حزن و ملال امام حسن کی ولادت میں بھی حزن و ملال حضرت زینب کی ولادت میں بھی ہوا حزن و ملال حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کی ولادت میں بھی ہوا لیکن جو حزن و ملال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور اسی کے ساتھ ساتھ مولا امیر المومنین جناب سیدہ کا اور اسی طرح سے ملائکہ کا تھا وہ کسی کے لیے بھی ایسا نہیں تھا کسی کے لیے بھی ایسا نہیں تھا
इसी तरह से मासूमीन के दरमियान अगर देखा जाए कि मारके में कौन शहीद हुए, तो वो सिर्फ इमाम हुसैन। सर किसका तन से जुदा हुआ मारके में मासूमीन के दरमियान, तो सिर्फ इमाम हुसैन। जिस्म किसका पामाल हुआ मासूमीन के दरमियान, सिर्फ इमाम हुसैन। अरबईन अगर मासूमीन के दरमियान किसी की है, तो सिर्फ इमाम हुसैन। ज़ियारत अरबईन अगर किसी की है, तो सिर्फ इमाम हुसैन की आई, बाकी किसी की भी ज़ियारत नहीं आई अरबईन की। और ज़ियारत में भी जो अहतमाम है कि जिसकी वजह से पहले ही हमने इस शुबे की जान तवज्जो दिला दी कि जो कसरत से ज़ियारत हैं इमाम हुसैन की, इस वजह से नहीं है कि इमाम हुसैन मौला अमीरुल मोमिनीन या अशरफुल अंबिया जनाब सैयदा से अफजल है, ना, उनकी शहादत को और मजलूमियत को हमेशा उजागर करने के लिए। लिहाजा कोई भी बड़ा दिन हो, कोई भी बड़ी रात हो, आप ड्राइव कर रहे हो, आपके पास कोई किताब ना हो, कोई आपसे पूछे कि मैं फलानी जगह पर हूं या फलाना मुकद्दस दिन है या फलानी मुकद्दस रात है तो मैं इसमें क्या करूं, तो तीन काम आप आंख बंद करके ड्राइव करते हुए भी कह सकते हैं कि ये तीन काम कर लो। वो तीन काम कौन से हैं कि एक कर लो गुस्ल गुरबत की नीयत से, या कम से कम रजा की नीयत से एक गुस्ल कर लो, और क्या कर लो, दो रकत नमाज पढ़ लो। मिसाल के तौर पर कोई आपसे कहे कि 27 रजब में क्या करूं, तो आप कहें एक दो रकत नमाज, एक गुस्ल कर लो, दो रकत नमाज पढ़ लो। 15 शाबान है क्या करूं, यही जवाब। और तीसरी चीज क्या है, ज़ियारत इमाम हुसैन। कोई भी मुकद्दस दिन हो, कोई भी मुकद्दस रात हो, किसी कसम की भी ईद हो, ये तीन अमल। वजह क्या है कि ये तमाम चीजें बाकी हैं खून मुकद्दस इमाम हुसैन की वजह से। खसाइस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में से क्या चीज है, वफी तुरबत ही शफा, कि उनकी तुरबत में शफा है और मासूमीन की तुरबत में भी शफा है, लेकिन इमाम हुसैन की तुरबत की खसूसियत क्या है कि किसी भी मासूम की तुरबत को आप खा नहीं सकते। सिर्फ ये खसूसियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तुरबत की कि एक मसूर के दाने के बराबर अगर साबुल इलाज या ला इलाज, साबुल इलाज यानी बहुत ही मुश्किल बीमारी हो, तब ऐसे नहीं कि नज़ले खांसी में खा लें, वो भी जायज नहीं है। लेकिन हाँ, जब भी मैं जिक्र करता हूँ तो एक हमारे उस्ताद थे जिन्होंने हमें इमाम ही बनाया, हजरत आयतुल्लाह अल उज़्मा मुफ्ती शिया, उन्होंने एक दफ़ा मुझे पानी दिया और उसके बाद उन्होंने एक चीज़ बताई, तो मैं हमेशा लोगों को बताता हूँ क्योंकि जब मैं कहता हूँ खा नहीं सकते तो इसके क्या माना है, उससे हम शफा ले सकते हैं, यानी बाकी आइम्मा और मासूमीन की कब्र की मिट्टी से भी शफा ले सकते हैं, खा नहीं सकते तो शफा कैसे ले सकते हैं। तो उनके पास पानी था, उन्होंने कहा कि ये तमाम मुकद्दस मकामात जितने मैं सालों में गया हूँ सबकी मिट्टी है जो मैंने केन में डाल दी थी, अब उसे खा नहीं सकते डायरेक्ट, लेकिन जब उसमें आप पानी डाल दें तो उसका पानी पी सकते हैं क्योंकि मट्टी नीचे बैठती है, तो ये काम किया जा सकता है। लेकिन खाने की हद तक जो जायज़ है वो सिर्फ तुरबत इमाम हुसैन है, सिर्फ तुरबत इमाम हुसैन। सजदगा के एतबार से फर्ज ये कर लिया जाए, फर्ज कि अगर कहा जाए कि चहारद मासूमीन से मंसूब यानी 13 मासूमीन की कबूर और इमाम जमान अलैहिस्सलाम के कदमों की या हाथ की मट्टी हो, फर्ज कर ले हाथ की, तो फौरन कोई कह सकता है कि सारी मिला के एक अच्छी बना दें तुरबत सजदगा, लेकिन हमारा सवाल ये नहीं है। फर्ज ये करें कि इतनी इतनी बड़ी सजदगाएं हैं, ये नहीं इम्कान कि मिला के एक बना दें, एक इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हाथ की बनी हुई है और बाकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुतहर की है, मौला अमीरुल मोमिनीन की कब्र मुतहर की है, खुद जनाब सैयदा की कब्र मुतहर की है। कौन सी कब्र मुतहर, उनकी कब्र का किसी को इल्म नहीं है, फर्ज ये कर लेते हैं कि उनकी कब्र की है। अब ये 14 मासूमीन से मंसूब मट्टियां हैं, लेकिन इनमें से अगर इंतखाब किया जाए सजदे के लिए तो किसकी ताकीद है, इमाम हुसैन। यानी नमाज में भी खड़े हों
और खुदावंद तबारक व ताला का जिक्र कर रहे हों तो मुस्तहब क्या है कि सजदगा की जानिब निगाह होनी चाहिए। वह सजदगा अगर खाक शफा हो तो क्या तसव्वुर होना चाहिए कि ये जो वहदानियत खुदावंद तबारक व ताला इस वक्त मेरी जबान पर है, ये बरकत है इस खून मुकद्दस की। और नमाज के बाद भी ज़ियारात तमाम मासूमीन की मुस्तहब हैं, लेकिन ज्यादा ताकीद किसकी है? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। वजह क्या है कि ये इंसान को इल्म रहे कि ये जो अल्लाह सुबहाना हुआ ताला की वहदानियत बयान हो रही है, ये इमाम हुसैन के खून की बरकत है। अब एक और खसूसियत है कि जो किसी भी इमाम की कब्र में नहीं है, रोजे से मंसूब नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है, लेकिन यहां पर एक डिबेट है, आया उनकी कब्र की वजह से या वो मस्जिद की वजह से, और किस में? मस्जिदुल हराम में, यानी मासूमीन के रोजों में से, या खुसूसन 12 आइम्मा के रोजों में से सिर्फ रोजा इमाम हुसैन है कि जहां आपको इख्तियार है कि चाहे नमाज पूरी पढ़े चाहे कसर पढ़े। कब? अगर 10 दिन से ऊपर है फिर तो मुकम्मल पढ़नी है, लेकिन अगर कोई 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए, 9 दिन के लिए गया है, 10 दिन से कम के लिए गया है, तो जब वो करबला में रहेगा 3 दिन वाला, तो हरम से बाहर तो वो कसर पड़ेगा, लेकिन अगर जरी के पास आ जाए तो चाहे मुकम्मल पढ़े चाहे कसर पढ़े, जबकि वाजिब क्या है? कसर पढ़ना। लेकिन जरी इमाम हुसैन के पास, हरम इमाम हुसैन में मुकम्मल पढ़ी जा सकती है, बल्कि बेहतर है। बस ये सारी खसूसियतें, और इनके अलावा भी बहुत सारी खसूसियतें जिनमें से एक आज़ादारी का जो हम बयान कर चुके। अब बाज़ दफ़ा लोगों के जहन में आता है कि हर मासूम की शहादत को बिल्कुल आशूर बना दिया जाए, ऐसा हो भी नहीं सकता और होना भी नहीं चाहिए। क्यों? कि हर दिन अगर ईद हो जाएगी तो फिर ईद नहीं होगी। यानी आशूर को आइम्मा अलैहिस्सलाम ने बहुत ज्यादा अहमियत दी है। अब ये जो एक जुमला मशहूर हो गया है, इसके बारे में पूरा हमारा लेक्चर है, कुल्लू यौमिन आशूरा कुल्लू अर्ज़न करबला, ऐसा कोई रिवायत नहीं है, कोई रिवायत नहीं है। हत्ता कोई आपसे कहे नहीं ज़ईफ होगी, असलन ज़ईफ रिवायत भी नहीं है, असलन इस जुमले का वजूद किसी शिया किताब में नहीं है। क्या आप सोचें जी 50 साल पहले ही किताब हो, 60 साल पहले ही किताब हो, 100 साल पहले ही किताब हो, ना सही रिवायत ना ज़ईफ रिवायत, हत्ता इस जुमले का कोई वजूद शिया किताब में है ही नहीं। ये जुमला गलती से या कम इल्मी से पहली दफा डॉक्टर शरियती के मुंह से निकला था। बाद में जैसे कि एक चीज मशहूर हो जाती है तो वो हो जाती है, फिर वो सबकी जबान पे आ गया। इसके ऊपर पूरा हमारा लेक्चर, और इत्तफाक ये है कि उनका खुद हमने क्लिप भी डाला है कि ये उनकी जबान से गलती से निकला था। अब एक आदमी से गलती हुई तो उस गलती को हम दोहराते रहे, तकरार करते रहे, बस याद रखें कोई दिन आशूर जैसा नहीं है। जो कुल्लू यौमिन आशूरा है कथन ऐसा नहीं है, कुल्लू अर्ज़िन करबला कथन ऐसा नहीं है। हाँ, अगर कोई इसको कहता है सुनवान से कि हम हर दिन आशूर की तरह से तैयार रहें तो ये अलग बात है, लेकिन ये रिवायत कथन नहीं है, चाहे जाए कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मंसूब कर दी जाती है। हमें याद है कराची की मशहूर तंजीम ने कहा कि हम सेमिनार रखना चाह रहे हैं, आप पहले वादा करें कि आप हमें टाइम देंगे। मैंने कहा बिल्कुल वादा। कहने लगे आप ही को पढ़ना है और आप ही इसको अच्छा करेंगे। मैंने कहा मौजू क्या होगा? कहने लगे वो जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का कौल है, कुल्लू यौमिन आशूरा। मैंने कहा ऐसा नहीं, उनका कौल नहीं है, पर सेमिनार का मौजू ये होगा कि असलन ये झूठ है। तो फिर इत्तफाक से वो सेमिनार नहीं हुआ। मैंने कहा ये असल गलत है, ये तो लोग कहते हैं। मैंने कहा लोग कहते हैं तो गलती जरूरी है, जो दूसरों ने गलती की है वो गलती करें, उसको सही करना होगा। बस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जो अहतमाम है, इस अहतमाम को ज्यादा से ज्यादा करना है। और अगर इसका आप एक जलवा देखें तो दुश्मन की जानिब से वो लोग कि कभी ना उन्होंने फिस्क पे हमला किया, ना फजूर पे हमला किया, ना शराब खानों पे हमला किया, ना उन्होंने ये कहा कि फलाने गुनाह से निकाह टूट जाता है या फलाने गुनाह से निकाह टूट जाता है, बदतरीन गुनाहों के जिस पे अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने सजा रखी है, कभी उन लोगों ने यह नहीं कहा कि इससे निकाह टूट जाता है। हमेशा वहां से अगर शोर हुआ तो किससे निकाह टूट जाता है? इमाम हुसैन से मंसूब चीजों से निकाह टूट जाता है।
तो यहाँ पे समझना चाहिए कि आइम्मा अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन के जिक्र की जानिब इतनी तवज्जो दिला रहे हैं और दुश्मनान आइम्मा इस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र पर खुसूसन हमले कर रहे हैं, तो कोई तो वजह है। अगर ये देहात में होने वाली आज़ादारी किसी काम की ना होती, फर्ज की बात है, जो हमारे यहाँ बाज़ दफ़ा लोग सोचते हैं कि जाहिल लोग आज़ादारी कर रहे हैं, फर्ज ये कर लें किसी काम की ना होती तो ये लोग हमला क्यों कर रहे होते। तो चाहे देहाती लोग बेसुरे तरीके से जिनके पास कुछ पढ़ने को ना हो अगर स्याह लिबास लेकर या हुसैन कर रहे हैं तो यकीन जाने अफजल तरीन एक मिशन अंजाम दे रहे हैं। जिन शौरा ने यहां पर कलाम पेश किया, अब जाहिर है कुछ का अपना कलाम था, कुछ ने दूसरों का पढ़ा, तो यह खुद एक नुसरत है अहले बैत अलैहिस्सलाम की कि दो रिवायत बयान करके गुफ्तगू खत्म करते हैं। एक इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि इमाम ने फरमाया मन काला फीना बैतन बनल्लाहु फिल जन्नत बैता, कि जिसने हमारे लिए एक शेर कहा खुदावंद तबारक व तआला उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। और जब भी मैं इसको बयान करता हूँ तो मैं कहता हूँ कि यहाँ पर वाकन बहुत गुंजाइश है, क्योंकि एक मौजू होता है कि अगर रिवायत में होता मन अनशा यानी उसने खुद अपना शेर कहा तो फिर क्या होता कि ये फजीलत मखसूस हो जाती शौरा हजरात के लिए, जो हमारे हजरात बैठे हैं सिर्फ इनकी हो जाती, इनके घर बनते। लेकिन यहाँ पर इमाम ने फरमाया है मन काला फीना बैतन, तो एक ज़रा गुंजाइश है कि अनशा नहीं है कि जिसने खुद ही इंशा किया हो, बल्कि इनका भी वो पढ़ ले और बाकियों का भी पढ़ ले, उन सब पर जो है इंशाअल्लाह जज़ा मिलेगी। और जितने शौराए कराम इस वक्त हयात हैं दुनिया में जो अहले बैत अलैहिस्सलाम की खिदमत अंजाम दे रहे हैं उन सबको खुदावंद तबारक व तआला तूल उम्र अता फरमाए सेहत व आफियत के साथ, और जो दुनिया से गुजर गए उनके दर्जात को बुलंद से बुलंद फरमाए। और ये सब नुसरत अंजाम दे रहे हैं और उसके लिए दलील के तौर पर कहा जा सकता है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने जनाब देबल से फरमाया मरहबा या देबल, मरहबा यानी शाबाश, शाबाश देबल, मरहबा बेनासिरना, शाबाश ए हमारे मददगार। और फिर मददगार किससे? बिल ऐदी वल अलसुन, अपने हाथों से और अपनी जबान से। तो ये भी जहन में रखें कि जो भी शायर एक भी शेर कहे अहले बैत अलैहिस्सलाम को जिस तरीके से भी उनका जिक्र किया जाए वो सब एक इबादत है। आखिर में हम तवज्जो दिलाएं कि यहाँ पर माशाल्लाह इतने मोमिनीन हैं और ये मुख्तलिफ फील्ड्स के होंगे, मुख्तलिफ हुनर के होंगे, अगर ख़वातीन सुन रही हैं तो वो भी मुख्तलिफ हुनर जानती होंगी, जो नहीं जानते वो भी इस काम में आएं। जितने किस्म के हुनर हैं, ऑयल पेंटिंग हो, वाटर कलर हो, मिसाल के तौर पर ग्लास पेंटिंग हो, एम्ब्रॉयडरी हो, हज़ार किस्म की जितनी नई चीज़ें आई हैं, कोई मेटल की चीज़ हो, कुछ हो, कोशिश करें हर चीज़ के ज़रिए से अहले बैत अलैहिस्सलाम की खिदमत करें। मिसाल के तौर पर जो कंप्यूटर वगैरह पर किया जाता है काम, डिज़ाइनिंग वगैरह और अपना ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ये इमाम बारगा में बाकायदा कोशिश करें, या माशाल्लाह इतना अच्छा काम हो रहा है कि एक मुकाबले रखें, उसके जजेस आप ही लोगों में से हों, ख़वातीन हों, हज़रात हों। मिसाल के तौर पर इस वक्त गूगल में जाके लिखें इमाम हुसैन इन वाटर कलर, कितने ना आएंगे, 100-200 आएंगे और ज़्यादा आने चाहिए। नेम ऑफ इमाम हुसैन इन ऑयल पेंट, ग्लास पेंटिंग, एम्ब्रॉयडरी में कितने हैं, हर तरह से जितना याद रखें। तो असल मौजू जो हमने शुरू में बयान किया यही है कि आइम्मा का जिक्र, आइम्मा का नाम कसरत से और हर तरह से होना चाहिए। और आखिर में एक चीज़, क्योंकि माशाल्लाह तीन या हस्तियाँ तशरीफ़ फरमा हैं जो शायर हैं और बाकी जिन्होंने कलाम पढ़ा, एक हमारी ख्वाहिश थी जो हम मजबूरन जब पाकिस्तान से निकल आए यहाँ आ गए, सिर्फ तो जाफ़र साहब से हमारी गुफ्तगू हुई थी और वो हमारी मौजूदगी में शहीद कर दिए गए, उन्होंने बहुत इसको पसंद किया था, अब वो भी नहीं कर सके, ज़ाहिर चले गए, हम भी नहीं कर सकते क्योंकि हमारी ये फील्ड नहीं है, लेकिन ऐसा काम अगर कोई कर दे तो बहुत बड़ी बात होगी। वो काम ये है,
कि जितना भी कलाम है शिया शौरा का अल्लाह सुबहानहू व तआला के लिए हम्द वो जमा हो, किसी भी मयार का हो, कहा जाए कि इतनी जिल्दें हैं हम्द खुदावंद तबारक व तआला की, जितनी भी नातें हैं वो जमा हो। फिर जो मौला अमीरुल मोमिनीन के लिए कलाम है वो हो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए बहुत कलाम है, फिर बाकी जिन आइम्मा के लिए कलाम कम है उनके लिए मखसूसन महाफिल हों और मुख्तलिफ शौरा को दिया जाए। अब ये प्रैक्टिकली इतना पॉसिबल नहीं है कि पूरी दुनिया के शौरा को आप यहाँ बुलाएं। अब मिसाल के तौर पर हमारे क़िबला मोहतरम हैदराबाद से सोहेल साहब, ये पूरे इंडिया के शौरा को कहें कि जी इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम के लिए एक मनकबत कहनी है और आप ही को उनके लिए एक मरसिया कहना है मसलन या अफसोस कहना है, ये सब के सब जमा हो जाएं। तो एक ये काम ऐसा होना ज़रूरी है कि जिस मासूम का कलाम नहीं है या कम है या मरसिया नहीं है या सोज नहीं है या सलाम नहीं है या उनके अलावा भी दीगर और हस्तियों का, तो हमें उसमें भी गनी होना चाहिए और ये जान लेना चाहिए कि उसका बहुत ज़्यादा सवाब होगा और कल्चर वाइज हम लोग और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आज कोई शायर बगैर मरसिए के शायर नहीं बनता, बगैर हमद के और नात के नहीं बनता, तो ये सारी काविश थी हमारे पुराने शौरा की, बाज़ दफ़ा उनको निगलेक्ट किया जाता है, उन्होंने बाकायदा पूरा कल्चर बनाया है। इन सब के दर्जात की बुलंदी के लिए दुनिया से गुजर गए, दुनिया में हैं, और हम सब जो यहाँ पर आए ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के लिए, हमारी नस्लों में खुदावंद तबारक व ताला तौफीक अता फरमाए कि ज़िक्र जारी रहे और हम सबको इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के असहाब और अंसार में करार दे, और आखिर में इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में हम ईदी की ख्वाहिश करते हैं कि ये मुक़द्दस और ख़ुशी के अय्याम हैं, आप हमारे वाली और वारिस हैं, आप हमें ईदी अता फरमाएं, और वो ईदी इस सूरत में हो कि हमने जब जब आपका दिल दुखाया और आप हमसे नाराज़ हुए तो आप हमसे आज के दिन राज़ी हो जाएं और एक मुस्कुरा के हम पर ऐसी नज़र डालें कि जिससे हमारी रूह नूरानी हो जाए और आप हमसे राज़ी और खुशनूद हो जाएं। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।